अगर आप राजस्थान आते हैं और राजस्थानी खाना खाते हैं तो आपको हर ढाबे, रेस्टोरेंट और होटल में ये मसाला छाछ आपको जरूर मिलेगी। तो ये मसाला छाछ हमारे राजस्थान की बहुत ही फेमस छाछ है। तो आप भी इसे घर पर बहुत ही आसानी से बना सकते हैं। इसे बनाने के लिए क्या करना है कि 1 कप ठंडा दही लेना है, इसके अंदर हमें 2 कप पानी डाल देना है। इसके बाद 1 हरी मिर्ची कट करके डालनी है, भुना हुआ जीरा पाउडर, आधी चम्मच काली मिर्च पाउडर, काला नमक और साथ में सफेद नमक डालना है। सफेद नमक थोड़ा सा ही डालना है। और इसके बाद हमें एक खास चीज डालनी है, वो पुदीना पाउडर। पुदीना पाउडर इसके अंदर जरूर डालिएगा, इसके अंदर बहुत ही बढ़िया फ्लेवर देता है। थोड़ी सी आइस क्यूब डाल देंगे। अभी हम इसे अच्छे से ब्लेंड कर लेना है। ये पीस कर तैयार हो चुका है। तो ये ठंडी ठंडी हमारी मसाला छाछ बन के तैयार है। राजस्थान की बहुत ही फेमस छाछ है। मसाला छाछ रेसिपी आपको कैसी लगी मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। वीडियो चले तो वीडियो को लाइक और ऐसी रेसिपी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।